आज हम जानेंगे टिनाइटस के बारे में, जो कि एक ऐसी समस्या है जिसमें कि आपके कान बजने लगते हैं। कान बजने से मतलब आपको कुछ ऐसी आवाज़ें सुनाई देती है जो कि दूसरों को सुनाई नहीं दे रही है, सिर्फ आपको ही सुनाई दे रही है और वो आवाज़ आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती हैं। आवाज़ें कैसी हो सकती है, जैसे कि आपके कान में कोई घंटी बजा रहा हो, कोई रिंग बज रही हो, या फिर कोई सीटी बजा रहा हो, या फिर इस तरह की आवाज़ करके, या बज करके की आवाज़ करके, इस तरह की आपको आवाज़ें आना कान के अंदर जो कि दूसरों को सुनाई नहीं दे रही है और आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रही है। अगर आप रात को सोने के जा रहे हैं तो सोते वक्त इस तरह की आवाज़ें आपके कान में गूंज रही है, या फिर आप पढ़ रहे हैं या फिर किसी चीज़ पे कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं तो इस तरह की आवाज़ें आपको डिस्टर्ब कर रही हैं, या फिर आप किसी से बात कर रहे हैं उस दौरान आपको ये अलग ही साउंड, अलग ही नॉइस आपके कान में सुनाई दे रही है, तो इस कंडीशन को कहा जाता है टिनाइटस, और हिंदी भाषा में हम इसे लोकली बोल देते हैं कान बजने की समस्या। तो ये समस्या होती क्यों है, इसके पीछे का कारण क्या है और कैसे हम इसका पता लगा सकते हैं, कैसे इसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है, सारी जानकारी के बारे में आज जानेंगे। तो वीडियो के साथ पूरी तरह बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आगम सिंह सिसोदिया, स्वागत है आप सभी का। सबसे पहले जानते हैं कि क्या होता है कारण टिनाइटस का, कि आखिर कान बजने की समस्या क्यों खड़ी हो जाती है। बहुत सारे कारण हैं टिनाइटस के, लेकिन कुछ कॉमन कारण हैं जो कि अक्सर लोगों में देखने मिलते हैं। सबसे पहला कारण कि लाउड नॉइस का एक्सपोजर, कि अगर आप बहुत ज़्यादा तीव्र गति का साउंड रोज़ाना सुनते हैं तो उसकी वजह से आपके इंटरनल ईयर में डैमेज हो जाता है और उसकी वजह से टिनाइटस की समस्या खड़ी हो जाती है। लाउड साउंड जो है वो आप कहाँ कहाँ सुन सकते हैं। मान लीजिए आप किसी इंडस्ट्री में, किसी फैक्ट्री में काम कर रहे हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा तीव्र गति का साउंड आपको सुनने मिलता है, तो उसकी वजह से आपके इनर ईयर के अंदर एक ऑर्गन होता है जिसे कहा जाता है चॉकलिया, उसके ऊपर हेयर सेल्स होते हैं जो कि साउंड को रिकॉग्नाइज कराने का काम करते हैं। यानी कि जैसे आपके कानों से साउंड अंदर जाएगा, हेयर सेल्स तक जाएगा, हेयर सेल्स से सिग्नल ब्रेन तक जाएगा और फिर आपको साउंड जो भी है वो आपको एनालाइज होगा और उससे आपको सुनाई देगा। तो अगर वो हेयर सेल्स आपके इनर ईयर के अंदर डैमेज हो जाते हैं या फिर किसी तरह से ब्रेक हो जाते हैं तो आपको टिनाइटस की समस्या हो सकती है या फिर सुनने में भी दिक्कत हो सकती है। तो अगर आप लाउड साउंड के एक्सपोजर में हैं, किसी कंस्ट्रक्शन बिजनेस में हैं या फिर इंडस्ट्री में हैं या फिर बहुत तेज़ आवाज़ में म्यूज़िक सुनते हैं तो आपको टिनाइटस हो सकता है। एक कारण तो ये। दूसरा कारण कि आपको ईयर्स में ईयर वैक्स कुछ ज़्यादा ही जमा हो चुका है। ईयर वैक्स मतलब कुछ ज़्यादा ही आपको मोम जैसा पदार्थ जो आपके कानों में जमा होता है वो कुछ ज़्यादा ही जमा हो चुका है, जिससे कि कान पूरी तरह फिल हो चुके हैं, या फिर आपको किसी तरह का ईयर इन्फेक्शन हो गया है। अगर ये समस्या भी होती है तो भी आपको टिनाइटस की समस्या देखने मिलती है। इसके अलावा अगर आप किसी तरह की मेडिसिन्स ले रहे हैं, कुछ ऐसी दवाइयाँ ले रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपको डिप्रेशन है, एंजाइटी है तो उसकी दवाइयाँ आप ले रहे हैं, या फिर हाई ब्लड प्रेशर की दवाइयां ले रहे हैं, या फिर एस्पिरिन ले रहे हैं, या फिर नॉन स्टेरॉइड एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स, इस तरह की अगर कुछ दवाइयां अगर आप ले रहे हैं तो भी आपको टिनाइटस की समस्या डेवलप हो सकती है। कुछ और कारण हैं जिसकी वजह से आपको टिनाइटस की समस्या हो सकती है, जैसे कि आपके पास्ट में अगर आपकी कोई हेड सर्जरी हुई हो या फिर नेक सर्जरी हुई हो तो उसकी वजह से किसी तरह की नर्व डैमेज आपकी हो गई हो तो उसकी वजह से टिनाइटस की समस्या हो सकती है। या फिर आपको किसी तरह का हेल्थ इशू हो, मान लीजिए कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ है आपको, या फिर हार्ट रिलेटेड कोई डिजीज़ है, या फिर हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, या फिर अर्थराइटिस है आपको। अगर इस तरह की समस्या है, या डिप्रेशन है, एंजाइटी है, इस तरह की अगर कोई समस्या अगर आपके साथ है तो भी आपको टिनाइटस की समस्या हो सकती है। एक और बहुत कॉमन कारण देखा गया है टिनाइटस के केस में कि अगर आपकी एज बढ़ती जाती है तो एज के हिसाब से कान के सुनने की क्षमता कम होती जाती है और उसकी वजह से भी टिनाइटस की समस्या खड़ी हो सकती है।
तो चलिए अब जानते हैं कैसे डायग्नोसिस किया जाता है टिनाइटस का, कि आपको कान बजने की समस्या है या नहीं है। सबसे पहली चीज़ तो आप खुद ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि अगर आपको डेली बेसिस पे काफ़ी टाइम तक इस तरह की नॉइजी साउंड आपके कानों में आती है, जैसे कि घंटी बजने की, रिंग बजने की, या फिर विसल बजने की, या ड्रम बजने की, किसी भी तरह की आवाज़ जो कि आपको परेशान करती है, अगर इस तरह की समस्या आपके साथ हो रही है तो आपको एक डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अब डॉक्टर क्या करते हैं, सबसे पहले तो वो आपके कान को के अंदर टॉर्च डाल करके देखेंगे कि कहीं कोई ईयर वैक्स तो नहीं है। अगर ईयर वैक्स है तो उसको निकाल देंगे और आपका ट्रीटमेंट हो जाएगा। आपको टिनाइटस की समस्या अगर ईयर वैक्स की वजह से हो रही है या फिर ईयर इन्फेक्शन की वजह से हो रही है, तो वो अगर कान को साफ कर देंगे या कुछ आपको गोली दवाइयाँ प्रिस्क्राइब कर देंगे जिससे कि इन्फेक्शन हट जाए, तो ये समस्या खत्म हो जाती है। लेकिन अगर कोई और वजह है, मान लीजिए आपको किसी तरह का हेल्थ इशू है, मान लीजिए आपको कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ है या फिर अर्थराइटिस है या फिर कुछ चीज़ है, तो आपका ब्लड टेस्ट करवाया जाएगा। मान लीजिए आपके हेड सर्जरी हुई है या नेक सर्जरी हुई है, तो आपकी कोई वेन में कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई नस में कोई दिक्कत तो नहीं आई इसकी वजह से, इसके लिए आपका सिटी स्कैन कराया जा सकता है, MRI करवाई जा सकती है। तो ये चीज़ें आपकी होने के बाद जब डॉक्टर को कारण पता लगता है तो कारण के बेस पर ही निवारण किया जाता है। अगर आपको किसी तरह की हेल्थ कंडीशन है तो उसका ट्रीटमेंट होगा। सबसे पहले तो मान लीजिए आपको हार्ट रिलेटेड कोई डिजीज़ है, डिप्रेशन है, एंजाइटी है, तो उसका अगर ट्रीटमेंट होता है तो आपकी ये समस्या पूरी तरह सॉल्व हो जाती है। अगर आप किसी तरह की मेडिसिन ले रहे हैं, किसी तरह की दवाई ले रहे हैं जिसका आपको साइड इफ़ेक्ट के तौर पर ये टिनाइटस की समस्या हो रही है, तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। अगर शायद आपको डोज सूट ना कर रहा हो इसका, और अगर दवाइयाँ चेंज करने से, दवाइयों को रोकने से, कुछ अल्टरनेटिव दवाइयाँ लेने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, तो दवाइयों की वजह से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, तो ये हैं कुछ ज़रूरी कारण और इनके निवारण जिनसे आप टिनाइटस की समस्या से बहुत जल्दी राहत पा सकते हैं। लेकिन एक बहुत ज़रूरी कारण रह जाता है कि अगर आप लाउड नॉइज़ के एक्सपोजर में रहे हैं और आपके इनर ईयर में डैमेज हुआ है, तो उसको कैसे ट्रीट किया जाए। ट्रीटमेंट इसका होगा प्रिवेंशन से, रोकथाम से, कि आपको रोकथाम करना पड़ेगा, अपने आप को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा लाउड साउंड से। सबसे पहली चीज़, ईयर प्लग्स, ईयर ड्रम्स को लगा के रखिए अपने कानों में, ताकि लाउड साउंड आपके ईयर्स में न जाए और फर्दर डैमेज ना कर सके, क्योंकि इसमें रोकथाम ही एक इलाज है कि अगर आपने रोक लिया और ज़्यादा डैमेज होने से तो आप बचा पाएंगे। सबसे पहली चीज़ तो ये कीजिए। और अगर आपको कानों में बजने वाली आवाज़ें आती हैं तो कुछ इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं, जैसे कि साउंड मास्कर्स आते हैं, मास्किंग डिवाइसेस बोलते हैं इन्हें। क्या होता है, कुछ ईयरफोन टाइप के डिवाइसेस होते हैं जो कि धीरे धीरे बहुत ही स्लो म्यूज़िक आपके कानों में छोड़ते रहते हैं। इससे क्या होता है, जो भी कान में बजने वाली आवाज़ें आपको आती रहती है वो एक तरह से मास्क हो जाती है, यानी कि आप दूसरी आवाज़ पे ध्यान देंगे, उस आवाज़ों पे ध्यान नहीं देंगे जो कि इरिटेटिंग होती हैं। तो इससे आप आराम से सो सकते हैं, अपना काम कर सकते हैं, जो भी करना चाहें। या फिर हियरिंग एड्स भी आते हैं। हियरिंग एड्स एक तरह के ईयरफोन ही मान लीजिए, ईयरफोन नहीं होंगे, ये एक तरह के ये इंस्ट्रूमेंट होते हैं। कई लोगों को सुनाई नहीं देता है, बहरापन हो जाता है, उनमें भी ये काम आते हैं। और ये आपको जो ये टिनाइटस की समस्या है उसमें भी काम आते हैं। एक तरह के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो दिखते बहुत छोटे से हैं, लेकिन ये काम बहुत बड़ा करते हैं कि ये आपको सुनने में, ठीक से एनालाइज करने में मदद करते हैं। तो हियरिंग एड्स जिन लोगों के इस तरह से डैमेज हो चुका है लाउड साउंड की वजह से, उनको प्रिस्क्राइब किया जाता है डॉक्टर्स द्वारा। और एक बहुत ज़रूरी बात बताना चाहूँगा कि अगर आपको लाउड नॉइज़ के एक्सपोजर की वजह से टिनाइटस की समस्या हुई है तो फिर इसको टोटली पूरी तरह से वापस से ठीक करना पॉसिबल नहीं हो पाता, लेकिन आप इसके प्रिवेंशन मेजर्स करके, इसको रोकथाम करके इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं। पहली चीज़ कि आपको जो ईयर प्लग्स वाली चीज़ मैंने आपको बताई, साउंड से दूर रहने वाली चीज़ बताई, वो चीज़ आपको करनी है। दूसरी चीज़, अगर आपको साउंड आता भी है तो आप वो डिवाइसेस यूज़ कर सकते हैं। अगर डिवाइसेस आप यूज़ नहीं कर रहे, जैसे कि मास्क वाला मास्किंग डिवाइस या फिर हियरिंग एड्स अगर आप यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो कुछ बेसिक चीज़ें वो कर सकते हैं। आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। इससे आपको क्या होगा, आपकी सांस की आवाज़ आपको एक तरह से महसूस होगी। या फिर आप मेडिटेशन कर सकते हैं, या फिर किसी ऐसे जगह पर जाके बैठ सकते हैं जहाँ पर बहुत सारे साउंड्स हों और उस साउंड्स को आप धीरे धीरे करके ऑब्जर्व कर सकते हैं, ताकि आपको जो साउंड की सुनने की कैपेबिलिटी है वो थोड़ी सी अच्छी हो जाए और आपको वो जो
आवाज़ें आ रही हैं, जो नॉइजी साउंड आ रही हैं, वो एक तरह से मास्क हो जाएं। मास्क मतलब आप उन आवाज़ों से डिस्टर्ब ना हो, आपको दूसरी आवाज़ें भी सुनाई देने लगें। इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं। मेडिटेशन ज़रूर कीजिए, इससे आपको पूरी बॉडी के ऊपर कंट्रोल आने लगेगा। और अगर आप रात को सोते हैं, आपको इस तरह की आवाज़ें आती हैं, तो अपने साथ या तो पंखा चला लीजिए या फिर कुछ ऐसा इंस्ट्रूमेंट चला लीजिए जिससे बहुत ज़्यादा या तो लाइट साउंड आता हो, या फिर कुछ भी ऐसा आपने ह्यूमिडिफायर चला दिया जिससे कि एक पानी के वेपर उड़ने की आवाज़ आ रही है, या फिर कुछ भी ऐसा चीज़ चला सकते हैं जिससे कि एक साउंड क्रिएट हो, ताकि आपको एक तरह से साउंड मास्क की तरह काम करें और आपको टिनाइटस की आवाज़ जो है वो परेशान न करें। तो इन चीज़ों को करके आप टिनाइटस की समस्या से बहुत जल्दी आराम पा सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ कि आप लाउड साउंड से दूर रहिए, ईयरफोन्स हेडफोन्स को ज़्यादा आवाज़ पे ना सुने, और फैक्ट्री में कहीं भी काम कर रहे हैं तो आप ज़्यादा साउंड के एक्सपोजर में न रहें। ईयर प्लग्स का, ईयर ड्रम्स का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो ये है कुछ ज़रूरी जानकारी टिनाइटस के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे हमारा उत्साह बढ़ता है। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि ये वीडियो जागरूकता फैला सके टिनाइटस के बारे में। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पे प्रेस कीजिए, ताकि इसी तरह के वीडियो नोटिफिकेशंस आपको आगे भी मिलते रहें।